हैं जी हमारा दिल नहीं दुखता कि यार जब हमारे सामने हुजूर हज़ूर पागली सलात सलाम की सुन्नत की गुस्साखी की जा रही हो जब हमारे सामने नमाज़ें छोड़ी जा रही है हम कुछ नहीं करते कितना आसानी से हम नमाज छोड़ के बैठ जाते हैं वो एक बुज़ुर्ग थे ऐसे बाजार से जा रहे हैं ये एक हिकायत है बुज़ुर्ग बाज़ार से जा रहे थे तो उधर ही ना खड़े होकर ना वो दुआ मांगने लग गए दुआ मांगते मांगते साथ ही वो रोने लग गए तो कि अल्लाह वाला वहाँ से गुज़रा और उसने पूछा कि भाई क्यों रोते हो कहता जी मैं बाजार से गुज़र रहा था तो दुनिया वालों को मैंने दुनिया में मस्त देखा हर बंदा मस्त है कुछ नहीं पता किसी को तो मैंने दुआ की कह बार ताला इनको हिदायत अता फरमा तो मैं सुलह करवा रहा था इनकी किन की भाई बंदों की और अल्लाह की सुलह करवा रहा था मैं अच्छा जी फिर वो चुप करके चले गए फिर दो तीन दिन बाद वही बुजुर्ग जो बाज़ार में खड़े होकर दुआ मांग रहा था रो रहा था अगले दिन वही बंदा बस बज... कब्रिस्तान में खड़ा हुआ है फिर उसी बंदे का गुजर हुआ उसने देखा कि कल ये बंदा बाजार में खड़ा था आज ये कब्रिस्तान में खड़ा गया हालत वही है पहले दुआ मांगी फिर रोने लग गया उसने पूछा कि यार आज फिर वैसे ही कहता हाँ आज भी सुलह करवा रहा हूँ कहता क्यों कल नहीं बात बनी कहता नहीं कल बात नहीं बनी और बात आज भी नहीं बन रही कहता वो कैसे कहता कल मैं बाजार में था मैं सुलह करवा रहा था रहमान की उसके बंदों के साथ ठीक है ना अर्श वाले की फ़र्श वालों के साथ सुला करवा रहा था कल जब अर्श वाला मान गया था फ़र्श वाले नहीं मान रहे थे मस्त अपनी दुनिया में आज हालत ये है कि आज फर्श वाले मान ही बैठे हैं आज अर्श वाला रब नहीं मान रहा आज ले उनकी बना आज मदद मांग उनसे कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया यार आज हमारे पास टाइम है आज हमें अल्लाह ताला ने सांसें दी गए आज हमें अकल दिया शोर दिया है तो आज अपने रब से सुना कर लो आज इस दर पे आ जाओ आना तो है हमने मरने के बाद आना तो इसी दर पे है हमने मरने के बाद चार कंधों पे उठा के ले आएंगे हमें इसी दर पे आना है हमने रब की बारगाह में आना है फिर हम कफन में मुंह छुपाते फिर रहे होंगे उससे बेहतर नहीं कि आज ही अपनी इन दो टांगों पे चल के रब की बारगाह में आ जाओ सर बसजूद हो जाओ अपने गुनाहों से माफ़ी मांग लो आज वक्त है कल फिर हमारे पास सिवाय पछतावे को कुछ नहीं होगा यकूल या लई तनिकद्दम तुन बस फिर यही सदा होगी हमारे काश के हमने दुनिया में रहते हुए अपनी अगली ज़िंदगी के लिए कुछ तोशा भेजा होता तो आज हम यहाँ पर सुरख हो जाते तो हम हम पता नहीं किन चक्रों में पड़े हुए हैं